सकते हो ये है मेरा सेटअप। आप चेक करो, यहाँ से मैं एमसी लगा दिया और मेरा सेटअप क्या था यार, ये क्या था यार, ऐसा चलाया बे साले, ऐसा मत चलाया कर। मेरा सेटअप कुछ इस तरह है, आप चेक कर सकते हो। मतलब ये जो बेल्ट है ना, इस बेल्ट की मदद से मेरा ये सेटअप है अभी फ़िलहाल। तो इसके कारण दोस्तों मुझे कुछ प्रॉब्लम आ रहा है कि मतलब मेरा वीडियो में विंड नॉइस जो आता है ना वो ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि ऐसा हो रहा है ना बेल्ट के ऊपर, आप चेक करो तो मतलब यहाँ से विंड अंदर चला जाता है। तो मैं इस परेशानी को मैं दूर कर नहीं पा रहा हूँ दोस्तों। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास एक आइडिया आया है, तो अभी वो अप्लाई करते हैं और आप लोग भी बने रहना। अगर आप लोगों को ऐसा हो रहा है तो भाई आप भी ऐसा मेरे जैसा कर सकते हो। तो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक दो। यहाँ पे मैंने 2 सुपर ग्लू लिया है, इसके बाद यहाँ पे एमसील है, यहाँ पे देख सकते हो। और भी एक चीज़ है, यहाँ पे देखो 3mm टेप भी है मेरे पास। तो ये मैंने मतलब मार्केट से ले आया था, आप देखो ये वाला टेप। तो ये भी मैं अभी मतलब इस पर लगा के इस पर इंस्टॉल कर दूंगा, तो भाई पूरा फिक्स्ड हो जाएगा। मतलब ये मेरा पूरा हेमलेट पूरा फिक्स्ड हो जाएगा, ये और कुछ काम नहीं आएगा, सिर्फ मेरा ये सेटअप इस पर रहेगा। तो अभी मैं वो प्रोसेस चालू करता हूँ, आप लोग वीडियो में बने रहेंगे। मुझे लग रहा है क्योंकि अगर इसमें एमसील लगाऊंगा तो भाई ये टूट भी सकता है। तो ये दोनों साइड को मुझे थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, तो वो मैं कैसे करता हूँ वो भी आप देख लो भाई। जुगाड़ इसको कहते हैं। यहाँ पे मेरा काटर भी है, तो पहले धागा को निकाल लेते हैं भाई। काट लिया। तो ये पूरा मतलब इसका ऐसा साइड में भी मिलता है, लेकिन भाई मैं तो नहीं मंगाया, तो मैं पुराने वालों को भी मॉडिफाई कर रहा हूँ। अगर ये नहीं काम आएगा तो भाई मैं नया मंगा लूँगा। पहले इससे देख लेते हैं, अगर हो जाएगा तो। टेप की मैंने कोई भरोसा नहीं है भाई, ये टूट भी सकता है। मतलब पेन को हटाना पड़ेगा मुझे प्लीज़। तो भाई ये हटा लेते हैं, या तो इसका टेप निकालते हैं, रेड वाला निकालते हैं। यहाँ से निकाल लिया, अभी देखो वो निकल गया। तो अभी यहाँ पे थोड़ा सा मैं लगा देता हूँ मिडिल में। तो ये वाला काम थोड़ा सा मुझे लग रहा है थोड़ा सा हार्ड होने वाला है ये काम, क्योंकि इसको एक बार में सही से फिटिंग करना है पूरा। तो इसको मिडिल देखो या नीचे देखो। तो अभी एमसील को मैं ये तो हो गया है, मतलब फेविक्विक लगना हो गया। आप चेक करो कुछ इस तरह लग रहा है अभी। तो अभी फिर इसको मतलब एमसील को अभी सेट करते हैं, क्योंकि इसकी साइड में देना पड़ेगा, नहीं तो ये पूरा अच्छे से नहीं चिपकेगा। तो ये भाई आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे आप लोगों को 20 रुपये में जस्ट मिल जाएगा। ये देखो ये 2 एमसील को एक साथ मिलाना पड़ता है। तो ये सब सामान तो अभी बेकार हो गया है, इनको नीचे सॉफ्ट होने से अच्छा है, क्योंकि उसके नीचे देने में अच्छा लगेगा, मतलब जाएगा पूरा अंदर तक। तो ये तो मेरा हो गया। तो साइड में फेविक्विक बहुत डेंजर चीज़ है ब्रो। तो यहाँ मैंने छेद पे यहाँ पे देखिए मैंने लगा के रखा भाई, क्योंकि अगर यह अंदर चला जाएगा ना तो इसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसको कुछ इस तरह इसके अंदर घुसाना पड़ेगा मुझे। तो एमसील लगा दिया। तो अभी 24 आवर्स तक इसको ऐसे ही रहने देते हैं, उसको पूरा अच्छे से सूखने देते। इसके बाद मैं आपको पूरा ये जो सेटअप है पूरा इसको लगा के और बाइक राइड करके भी मैं दिखाऊंगा कि कैसा हुआ है। तो दोस्तों अभी मैंने हेमलेट के अंदर ले लिया, मेरा कैमरा मतलब ऑन कर दिया अभी, और अभी मैं रोड पे आया हूँ। तो अभी मेरा स्पीड चेक कर सकते हो 16 या 17 है। तो अभी तो मेरा वॉइस सही आएगा, क्योंकि मुझे लग रहा है ऐसा होगा। और अभी मैं पूरा मेरा विंडशील्ड भी मैंने पूरा लगा दिया, और अभी मैं थोड़ा सा स्पीड पकड़ रहा हूँ, क्या वॉइस आएगा वो मैं चेक करूँगा। तो आप लोग यहाँ पे मेरा ये क्या था यार, ये क्या था यार भाई, ऐसा मत कर यार। मैं अभी तक मेरे
क्लियर होगा ना तो मेरा काम सक्सेस हो जाएगा। तो यहाँ आया हूँ तो भाई थोड़ा सा ऑयल भरा लेते हैं। तो कैसा चलाया बे साले, ऐसा मत चलाया कर यार। तो ये वाला भाई ब्लॉग नहीं है, ये जस्ट में मेरा जो सेटअप था वो सही से हुआ है क्या, जस्ट मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और सही से हो जाएगा तो भाई आप लोग भी कर सकते हो, इसीलिए मैंने ये किया है। तो भाई मेरा 50 तक स्पीड में कवर कर लेता हूँ, मतलब मेरा वॉइस आ जाता है अंदर। तो भाई मेरे लिए तो मेरा ये सक्सेस है, क्योंकि दोस्तों 50 के अंदर मोबाइल से मतलब वॉइस कवर करना बहुत ही बढ़िया है। और मेरा हेमलेट भी इतना सही नहीं है, कर सकते हो। ये वाला रोड बहुत सही है भाई, मक्खन रोड है और बहुत अच्छा लगता है। आप चेक करो, यहाँ से मैं एमसी लगा दिया और मेरा सेटअप अभी पूरा सही है ब्रो। तो मैं हेमलेट के अंदर से ही मैं वीडियो कर रहा हूँ भाई, मेरा सेटअप सही है। तो आप लोग भी ऐसा एमसी लगा देना, अगर ये मतलब जो बेल्ट वाला है तो उसको चेंज कर दो, क्योंकि वो अच्छा नहीं लगता, मतलब विंड अंदर चला जाता है भाई। इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये वाला सेटअप आप सही कर लो तो आप लोगों को भी हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मतलब ये वीडियो में ज़्यादा कुछ नहीं था, जो भी था आप लोगों ने देखा, ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो था। तो आज के लिए बस इतना ही, वीडियो को मैं अभी एंड करता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।